कुछ फ्रूट ऐसे भी होते हैं जो इंसानों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं होते। मैं बात कर रहा हूँ जैक फ्रूट की। ये एक साउथ ईस्ट एशिया का रेयर सुपर नेचुरल फ्रूट है, जिसे बेबी जैक फ्रूट भी कहा जाता है। ये हेल्थ के लिए हिडन जेम है। इस ब्राइट ऑरेंज रेड फ्रूट में विटामिन ए, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट का भंडार है, जो विजन, स्किन और इम्यूनिटी के लिए कमाल करते हैं। इसका बेटा कैरोटीन और लाइकोपेन कंटेंट आपको एगिंग और डिसीज से प्रोटेक्ट करते हैं। जैक फ्रूट हार्ट हेल्थ इंप्रूव करता है और फ्री रेडिकल के डैमेज से बचाता है। काश ये फ्रूट हमारे इंडिया में भी होता तो ये फ्रूट मैं अपने दोस्त को जरूर देता, क्योंकि ना तो उसकी शक्ल अच्छी है और ना ही उसकी अकल अच्छी है। शायद इस फ्रूट को खाने के बाद वो इंसान बन जाता।